हेलो डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? वेलकम बैक टू दी क्लास 11th केमिस्ट्री सेक्शन. एज यू ऑल नो दैट वी हैव स्टार्टेड दी चैप्टर नंबर 2 ऑफ केमिस्ट्री सब्जेक्ट, दैट इज एटॉमिक स्ट्रक्चर. सो फार वी हैव लर्नड अबाउट दी जे.जे. थॉमसन मॉडल. आफ्टर दैट वी हैव लर्नड दी रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट एंड देन रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल. ऑल्सो वी हैव लर्नड अबाउट दी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस. And then we have learned about some common terms used in electromagnetic radiations, that is wave number, wave length, frequency, etc., and wave velocity also. And in continuity of that chapter, our next topic is drawbacks of Rutherford's atomic model. Now, what is this? The first drawback of this model is it could not explain the stability of atom. Now, what is this? Let us study about that. According to the classical concept, classical electromagnetic theory, when a charged particle moves under the influence of attractive force, it loses energy in the form of electromagnetic radiations. So in this point of view, if an electron move around the proton that is present in the nucleus, so this is also an attractive force. It means it must also emit electromagnetic radiations. This means that the electron must lose energy at every step, every move. जदो भी इलेक्ट्रॉन ने राउंड न्यूक्लियस से राउंड जदो रिवॉल्व करना है तो उदे विच उन किया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म दे विच रेडिएशंस नो एमिट करना है, ठीक है, क्योंकि वो भी एक अट्रैक्टिव फोर्सेस है. तो इदा मतलब इलेक्ट्रॉन भी एनर्जी उथे लॉस करेगा. अगर वो एनर्जी लॉस करेगा, इट मींस इदा मतलब की है, द इलेक्ट्रॉन विल मूव टुवर्ड्स द न्यूक्लियस. वो न्यूक्लियस वाल जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है. अगर न्यूक्लियस वाल जाना शुरू होएगा, इट मींस इट विल फॉलो द स्पाइरल पाथ. केड़ा पाथ? स्पाइरल पाथ, लाइक दिस. हुण इहनू नोट करो कि मान लो ए न्यूक्लियस आ, अगर इलेक्ट्रॉन इत्थे है, अगर वो कंटीन्यूअसली इलेक्ट्रॉन एनर्जी लॉस कर रहा, इट मींस कंटीन्यूअसली ऑन किया, इस तरह स्पाइरल पाथ मूव करदे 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 करदे, फिर होना की है, अल्टीमेटली इट विल फॉल टू द न्यूक्लियस. अगर इलेक्ट्रॉन ही न्यूक्लियस विच कोलैप्स कर गया, तो इहदा मतलब की होया कि उत्थे एटम खत्म हो गया. तो एटम की हो गया, फिर एटम ने की हो जाना, अनस्टेबल. सो इहदा मतलब कि रदरफोर्ड मॉडल एटम दी स्टेबिलिटी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, ठीक है. बोहर दे अकॉर्डिंगली किया कि सिर्फ 10^-8 सेकंड लगनगे इलेक्ट्रॉन नू न्यूक्लियस दे विच कोलैप्स करन लई, ठीक है. इहदा मतलब एटम उत्थे खत्म हो रहा, उहदी एग्जिस्टेंस ही नहीं है, पर एटम तां है, इस करके इत्थे रदरफोर्ड मॉडल जिहड़ा आ वो फेल हो गया बच्चे, ठीक है. सो वी कैन से दैट इट कुड नॉट एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ एटम. सेकंड ड्रॉबैक इज, अगर यही इलेक्ट्रॉन कंटीन्यूअसली इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी रेडिएशंस एमिट कर रहा, ठीक है, रेडिएशंस एमिट कर रहा, तो वो रेडिएशन दा जो स्पेक्ट्रम बनना, ठीक है, वो रेडिएशन दा जो स्पेक्ट्रम बनेगा, इट शुड बी कंटिन्यू. वो भी की होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए. पर बच्चे एक्चुअल विच जिहड़ा स्पेक्ट्रम आया उत्थे,
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਲ ਡਿਫਾਈਨਡ ਲਾਈਨ ਸੀਗੀਆਂ, ਵੈਲ ਡਿਫਾਈਨਡ ਲਾਈਨਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਟ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਨਰਜੀ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਐਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਰਦਰਫੋਰਡ ਮਾਡਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਐਕਸਪਲੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਇਆ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਡਰੋਬੈਕ ਆਫ ਰਦਰਫੋਰਡ ਐਟੋਮਿਕ ਮਾਡਲ। ਤੋ ਆਓ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ, ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਇਹਦੀਆਂ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਿਨ ਕੀਤਾ ਬੋਹਰ ਨੇ। ਤੋ ਬੋਹਰ ਮਾਡਲ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਲੈਟ ਅਸ ਸਟੱਡੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ, ਓਕੇ। ਸੋ ਆਰ ਨੈਕਸਟ ਟੌਪਿਕ ਇਜ਼ ਬੋਹਰਸ ਐਟੋਮਿਕ ਮਾਡਲ। ਆਓ ਬੱਚੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਬੱਚੇ ਰਦਰਫੋਰਡ ਮਾਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸ਼ਾਰਟਕਮਸ ਆਈਆਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਓਵਰਕਮ ਕਿਨ ਕੀਤਾ ਬੋਹਰ ਨੇ। ਔਰ ਬੋਹਰ ਔਰ ਰਦਰਫੋਰਡ ਮਾਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕੀ ਸੀ? ਹੀ ਗੇਵ ਦੀ ਔਰ ਹੀ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਦੀ ਕੁਆਂਟਮ ਮਕੈਨੀਕਲ ਮਾਡਲ ਆਫ ਐਨ ਐਟਮ। ਦਿਸ ਮਾਡਲ ਇਜ਼ ਬੇਸਡ ਔਨ quantum mechanical theory, quantum mechanical theory and some classical concepts of physics. So, bache, this model is based on quantum mechanical theory and some classical concepts of physics. The main postulate of this model is, first, bache, ek ya, ke atom de kol, the atom has a nucleus. Note karo, ke atom de kol kiya, nucleus a, where all protons and neutrons are present and electrons revolve around this nucleus and the size of nucleus is very small and it is present at center of atom. ਤੇ ਬੱਚੇ ਇਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿਵੋਲਵ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਰਾਊਂਡ ਦੀ ਨਿਊਕਲੀਅਸ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਨੈਕਸਟ ਪੋਸਟੂਲੇਟ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਕੀ ਆ, ਦੀ ਨੈਗੇਟਿਵਲੀ ਚਾਰਜਡ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਰਿਵੋਲਵ ਅਰਾਊਂਡ ਦੀ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਇਨ ਏ ਵੈਲ ਸਰਕੂਲਰ ਪਾਥ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਜ ਔਰਬਿਟ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਔਰਬਿਟ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ। ਸੋ ਵਟ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ, ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚਾਰਜ ਪਾਰਟੀਕਲ ਆ ਗਏ, ਇੱਕ ਨੈਗੇਟਿਵਲੀ ਚਾਰਜ ਪਾਰਟੀਕਲ, ਔਰ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਚਾਰਜ ਹੁੰਦਾ? ਪ੍ਰੋਟੋਨ ਕਰਕੇ, ਮਤਲਬ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਚਾਰਜ ਪਾਰਟੀਕਲ। ਇਟ ਮੀਨਸ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਆ, ਔਰ ਉਸ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਇਹ ਵੈਲ ਸਰਕੂਲਰ ਪਾਥ ਜੋ ਮੈਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਰਿਵੋਲਵ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਸ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਨੂੰ ਇਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਫੋਰਸਿਸ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਚਾਰਜ, ਦੋਨੋਂ ਓਪੋਜ਼ਿਟਲੀ ਚਾਰਜ ਪਾਰਟੀਕਲ ਆ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਦੇਰ ਮਸਟ ਬੀ ਸਮ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਫੋਰਸਿਸ। ਉਹ ਹੁਣ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਫੋਰਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਹਦੇ ਇਕੁਅਲ ਆ? ਦਿਸ ਫੋਰਸ ਆਫ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ, ਲਿਖ ਲਓ, ਦਿਸ ਫੋਰਸ ਆਫ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਟੂਵਰਡਸ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਇਜ ਇਕੁਅਲ ਟੂ, ਕਿਹਦੇ ਇਕੁਅਲ ਆ ਬੱਚੇ? ਸੈਂਟਰੀਫਿਊਗਲ ਫੋਰਸ ਸੈਂਟਰੀਫਿਊਗਲ ਫੋਰਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਇਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਅਰਾਊਂਡ ਦੀ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਇੱਕ ਸਰਕੂਲਰ ਪਾਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਵੋਲਵ ਕਰਦਾ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਟ ਮਸਟ ਲੀਵ ਦੀ ਸਰਕੂਲਰ ਪਾਥ।
अगर वो फोर्स ना हो जो तो असी मान लो तुसी एक तड़ को थ्रेड है उस थ्रेड दे नाल मतलब थ्रेड है थ्रेड दे नाल तुसी स्टोन टाई करते उन्हों रिवॉल्व करते इस तरीके ना तो वो सर्कुलर पाथ विच ही घूमता रहिंदा तुहाडा फैन है घर दे विच वो भी न्यूकलियर वो भी की है वो भी एक सर्कुलर पाथ दे विच ही घूम रहा ठीक है जे उही स्टोन नूं तुसी छड़ दो तो वो की है इदा बाहर नूं इस तरीके ना मान लो इदा इदा रिवॉल्व करते पे आ एक बार छड़दे पे आ वो बाहर नूं जाएगा ठीक है इदा मतलब उत्थे की है कुछ अट्रैक्टिव फोर्सिस आ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਲੈਂਸ ਕਿਹਨੂੰ ਕਰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸੈਂਟਰੀਫਿਊਗਲ ਫੋਰਸ ਨੂੰ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਰਕੂਲਰ ਪਾਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਰਿਵੋਲਵ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਓਕੇ ਬੱਚੇ ਸੋ ਦੀਸ ਆਰ ਦੀ ਟੂ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਦ ਥਰਡ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਇਜ਼ ਆਈ ਥਿੰਕ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਲਿਖ ਲਏ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਥਰਡ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ ਫਸਟ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੈਟ ਅਸ ਸਟੱਡੀ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਹ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਕੀ ਆ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਆਰਬਿਟ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਨੇ ਆ अगली गल है कि ऑर्बिट केड़े एग्जिस्ट करने ठीक है बच्चे की आ गल की हैगी आ कि विच ऑर्बिट विल एग्जिस्ट हुण इहदे विच ए पॉइंट नू असी थर्ड पॉसिबिलिटी विच स्टडी करना कि आउट ऑफ इनफाइनाइट ऑर्बिट्स किन्ने भी हो सकते आ पर उन्हां चो पॉसिबल केड़े आ जिन्हां दा एंगुलर मोमेंटम की आ फिक्स हुंदा ठीक है फिक्स दा मतलब ओ इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ किदा होएगा h अपॉन 2 पाई h अपॉन 2 पाई ते इंटीग्रल मल्टीपल एंगुलर मोमेंटम दा फार्मूला होंदा mvr इनू भी कर लेने मान लो ए सर्कल आ कोई सेंटर आ ओदे अराउंड सर्कुलर पाथ है कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ च रिवॉल्व करदी है एट ए डिस्टेंस r मतलब इदा रेडियस हैगा r हुन मोमेंटम दा फार्मूला होंदा इत्थे जो भी पार्टिकल होएगा ओदा मास भी होएगा ਤੇ ਉਹ v ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਨਾਲ ਮੂਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮਾਸ ਨੂੰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਮੋਮੈਂਟਮ ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ r ਰੇਡੀਅਸ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ mvr ਤਾਂ ਇਹ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਬੱਚੇ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਇਹ ਕੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹੀ ਆਰਬਿਟ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਨਾ ਜਿਹਦਾ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਕੀ ਆ ਇੰਟੀਗਰਲ ਮਲਟੀਪਲ ਆਫ h ਅਪਨ 2 ਪਾਈ ਇੰਟੀਗਰਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਫ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ फ्रैक्शनल वैल्यू अलाउड नहीं हैगी और n दी वैल्यू कितों शुरू होनी है इट विल स्टार्ट फ्रॉम 1 2 3 4 एंड सो ऑन 1 2 3 4 एंड सो ऑन ठीक है जीरो भी नहीं है 1 तो शुरू हो रही है 1 2 3 4 एंड इट इज नॉट फ्रैक्शनल आई एम रिपीटिंग इट इज नॉट फ्रैक्शनल ओके सो बच्चे ये जो ऑर्बिट्स ने ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕੀ ਆ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਆਰਬਿਟਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਆਰਬਿਟ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਆਰਬਿਟਸ ਨਾਓ ਲੈਟ ਅਸ ਰਾਈਟ ਦੀ ਥਰਡ ਪੋਸਟੂਲੇਟ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਸਮਝਾ ਚੁੱਕਾ ਥਰਡ ਪੋਸਟੂਲੇਟ ਕਿ ਆਊਟ ਆਫ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟ ਨੰਬਰ ਆਫ ਆਰਬਿਟਸ The only those orbits are permitted मतलब possible whose angular momentum is integral multiple of h अपॉन 2 पाई h अपॉन 2 पाई इथे पाई ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਕਨਸਟੈਂਟ ਆ ਔਰ h ਵੀ ਕਨਸਟੈਂਟ ਹੁੰਦਾ h ਵੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਨਸਟੈਂਟ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਲੈਂਕਸ ਕਨਸਟੈਂਟ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਲੈਂਕਸ ਕਨਸਟੈਂਟ ਔਰ ਔਰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ 6.63 ਇਨਟੂ 10 ਰੇਸ ਟੂ ਪਾਵਰ -34 ਜੌਲ ਸੈਕਿੰਡ ਸੋ ਥਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਫ ਪਲੈਂਕਸ ਕਨਸਟੈਂਟ ਔਰ ਇਹ ਥਰਡ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਆ ਮਾਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਦਾ ਮਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਕਿੰਨੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਨਾਲ ਮੂਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਡਿਸਟੈਂਸ ਤੇ ਆ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਤੋਂ mvr ਇਕੁਅਲ ਟੂ n ਇਨਟੂ h ਅਪਨ 2 ਪਾਈ n ਇਜ਼ n ਕੀ ਆ 1 ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਏਗਾ ਫਰਸਟ ਸੈਕਿੰਡ ਆਰਬਿਟ ਥਰਡ ਆਰਬਿਟ ਫੋਰਥ ਆਰਬਿਟ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਓਕੇ ਬੱਚੇ ਸੋ ਥਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਥਰਡ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ फोर्थ पॉसिबिलिटी की है आओ उस बारे भी पढ़ते हैं फोर्थ पॉसिबिलिटी इज
रदरफोर्ड मॉडल ने यह किया कि इलेक्ट्रॉन एनर्जी कंटीन्यूसली लॉस करता, ठीक है, तो उथे वह फेल हो गया सी कि अगर कंटीन्यूसली एनर्जी लॉस कर रहा है, इट मीनस इट विल कोलाइड द न्यूक्लियस और एटम खत्म, ठीक। तो इस करके इत्थे यही पोस्टुलेट नूं फिर मॉडिफाई किया गया। जो फोर्थ पोस्टुलेट है उहदे बारे भी असीं गल करदे आं। तो इह फोर्थ पोस्टुलेट की आ कि एमिशन एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशंस ये उदों ही अकर होनी आ, कैन अकर ओनली व्हेन एन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम one level to another। जो इलेक्ट्रॉन ने एक लैवल तो दूसरी लैवल दे विच किया जंपिंग करनी है, तो फिर ही मतलब जा थल्ले उपर जाएगा जा उपरों थल्ले आएगा, उदों ही एनर्जी दी एमिशन जा एब्जॉर्प्शन होनी है, ठीक है। अदरवाइज उस इलेक्ट्रॉन ने न्यूक्लियस दे अराउंड एक पर्टिकुलर ऑर्बिट दे विच ही रिवॉल्व करी जाना है, ठीक है, उदे अराउंड ही रिवॉल्व करी जाना है, समझ गए। तो प्यारे बच्चों ये हैगा फोर्थ पोस्टुलेट। तो इहदे अकॉर्डिंगली जिहड़ी ओ एनर्जी रेडिएशंस एमिट करनी आ ओ किहदे इक्वल होनी आ, ओ एनर्जी रेडिएशन होनी चेंज इन एनर्जी होएगा एच न्यू, किहदे इक्वल होएगा एच इनटू न्यू, एच अगेन इत्थे प्लैंक्स कांस्टेंट आ और न्यू की हैगा, न्यू की है फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशंस, ओके। सो इहदे बारे थोड़ी होर डिटेल कर लैंदे आ कि कदों एब्जॉर्प्शन होनी है ते कदों एमिशन होनी है। एक बच्चे गल होर मैं तुहानू दसनी चाहना कि जदों न्यूक्लियस दे कोई भी इलेक्ट्रॉन नेड़े आ, हुण नेड़े आ तां नेड़े उहदे विच बॉन्डिंग फोर्सेस की आ ज्यादा होणगीआं, नो डाउट, ठीक है, तो इहदी स्टेबिलिटी भी ज्यादा है। जिद्दां जिद्दां न्यूक्लियस तों इलेक्ट्रॉन ने दूर चले जाणा उहदा उहदा उहदी एनर्जी भी वधी जाणी आ, उहदा उहदा एनर्जी उहदी वधणी आ, ठीक है। इहदा मतलब की आ कि अगर इलेक्ट्रॉन लोअर लैवल च आ, मान लो इस लैवल दे विच आ, ते उहने जाणा इस वाले लैवल च सेकंड लैवल च अपर, तो वह कदों जाऊगा जदों उन्हों बाहरों की मिलनी है एनर्जी, मतलब बाहरों की रेडिएशन मिल गई, वह रेडिएशन किहदे इक्वल आ हुण एच न्यू, यही चेंज, मतलब यदि मान लो इस लैवल फस्ट लैवल दे विच एनर्जी है वन ई वन ते सैकेंड विच हैगी आ ई टू, अगर इन एब्जॉर्प्शन करनी है ड्यूरिंग एब्जॉर्प्शन एनर्जी की होनी है एब्जॉर्ब, याद रखियो ड्यूरिंग एब्जॉर्प्शन ड्यूरिंग एब्जॉर्प्शन एनर्जी चेंज किदा होना कि उहदे विच E2 दी एनर्जी ज्यादा होएगी ते E1 दी एनर्जी की होनी है घट होनी है, मतलब उन एब्जॉर्ब करना, और फिर इलेक्ट्रॉन ने थल्ले वाले लैवल तो किथे जाना उपर वाले लैवल दे विच, ठीक है। तो ए डिफरेंस किदा लिखूंगे E2 माइनस E1, तो किहदे इक्वल आ गया एच न्यू, मतलब इहदी भी अपनी एनर्जी फ्रीक्वेंसी डिफरेंस आ जाना, ठीक है। जिदा मान लो इत्थे एच तां कांस्टेंट होना, इथे जो इलेक्ट्रॉन्स आ उन्हां दी रेडिएशन एच न्यू टू आ, ते उस तो बाद इथे की आ न्यू वन, तो एच कॉन्सटेंट आ, दोनों दे विच कॉमन भी आ, ते उन्हों बाहर कढ लैने, तो ए की आ गया न्यू टू माइनस न्यू वन, ठीक है। इहदा ओपोजिट जे एमिशन की गल करते हैं, जदों एमिशन होनी आ, एमिशन दे विच एनर्जी एमिट करनी, मतलब वह कदों होगी, मान लो हुण यही इलेक्ट्रॉन सैकेंड लैवल च आ, ते सैकेंड तो इन्हें दोबारा हुण फर्स्ट विच आना, जिन्नी एनर्जी इन गेन करके यह थल्यों उपर गया सी लोअर लैवल तो हायर लैवल दे विच, उही एनर्जी हुण इन की कर देनी रेडिएट, ठीक है, सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी और रेडिएट करूगा, ते फिर वो उही इलेक्ट्रॉन दोबारा फर्स्ट लैवल दे विच आजूगा, तो उत्थे फिर ओपोजिट हो जाना इहदा, ठीक है। डिफरेंस अगर असी पॉजिटिव विच लैने तां इद्दी लवांगे, पर उत्थे एब्जॉर्प्शन की जगह की एमिशन हो जानी, एमिशन च एनर्जी रेडिएट होई, ठीक है, छड्डी आ इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी, ठीक है, वह इलेक्ट्रॉन जो एनर्जी लॉस किया ता ही अपर लैवल तो लोअर लैवल च आया, जो एब्जॉर्प्शन हुई सी उदो इलेक्ट्रॉन लोअर लैवल तो हायर लैवल विच गया सी, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन एब्जॉर्प्शन एंड एमिशन, ठीक है। तो साडा फोर्थ पॉइंट की है कि एमिशन और एब्जॉर्प्शन उदो ही होनी है इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशन, जदों इलेक्ट्रॉन ने एक लैवल तो दूसरे लैवल दे विच जंपिंग करनी है, अदरवाइज दैट इलेक्ट्रॉन विल रिमेन इन दैट पर्टिकुलर ऑर्बिट, ओके। सो दिस इज अबाउट द फोर्थ पोस्टुलेट। ते बच्चों हुण अगली गल
की है कि इन्हां लेवल्स नूं जो असी एन दी वैल्यू 1, 2, 3, 4 इस तरह लिखी है इन्हां नूं फिर शेल्स दा नाम भी दिंदे आ। ऑर्बिट दी जगह असी शेल्स भी कह सकदे आ। तो शेल किदां किदां लिखदे आ, जे एन दी वैल्यू 1 है तो उन्हूं असी बच्चे के शेल लिख दिंदे आ। की लिख दिंदे आ? के शेल। नोट करो, अगर एन दी वैल्यू किन्नी है 1 है तो असी उन्हूं की कहांगे के शेल। फर्स्ट जिहड़ी आ के शेल आ। अगर एन दी वैल्यू 2 आ तो उन्हूं असी कहांगे एल शेल। अगर एन दी वैल्यू 3 आ तो फिर असी उन्हूं की कहांगे एम शेल। एन दी वैल्यू 4 आ तो इन्हूं कहांगे एन शेल। उस तो बाद पी क्यू सो ऑन अगे तो अगे शेल जिहड़ियां उह बणदियां जांदियां। ठीक है, तो जिदा जिदा हुण गल याद रखनी है, जिदा जिदा असी न्यूक्लियस तो अवे जाई जाणा, दूर जाई जाणा, एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स दी की आ वधणी है, स्टेबिलिटी घटनी है। मतलब जे तुसी मान लो ये तुहाडा टीचर है तो टीचर दे नेड़े जिहड़े बच्चे बैठे हुंदे ने उहनां दी अट्रैक्शन भी ज्यादा हुंदी है, इंटेंशनस ज्यादा हुंदियां ने। पर जिहड़े जिन्ने बच्चे क्लास दे विच पिछे जांदे रहिंदे ने ओदा ओदा उहनां दी जो ब्लास्ट बेंचर हुंदे ने उहनां दी अट्रैक्शन टीचर दे नाल उन्नी ज्यादा नहीं बनदी। तो उत्थे ओह की आ लूजली, ठीक है, तो मतलब की हैगा डिस्टेंस ज्यादा होगी ते उना दी एनर्जी जिहड़ी आ ओह ज्यादा बनगी, ओह ज्यादा शोर मचा सकदे आ। ठीक है, पर जिहड़े इत्थे आ इह बाउंड हो के रखे आ, इहनां दी स्टेबिलिटी हो गई, स्टेबल हो गए, और ओह बच्चे भी ज्यादा पढ़ाई विच ध्यान दिंदे ने। सैकेंडली इत्थे की आ, इत्थे न्यूक्लियस दे विच भी असीं इही कह सकदे इलैक्ट्रॉन बोहर एटम दे विच जिहड़े इलैक्ट्रॉन न्यूक्लियस दे नेड़े उन्नी ज्यादा उहनां दी स्टेबिलिटी। ठीक है बच्चे, सो दिस इज ऑल अबाउट दी बोहर एटोमिक मॉडल। ते अगली वीडियो दे विच बच्चे असीं इहदे रेडियस दी, जिहड़ा इह रेडियस है कि ऑर्बिट तो मान लो पहला ऑर्बिट है, पहले ऑर्बिट दा न्यूक्लियस तो रेडियस किन्नी डिस्टेंस ते होएगा, उत्थे इलैक्ट्रॉन किन्नी वेलोसिटी नाल मूव करेगा, ठीक है, उहदी एनर्जी किन्नी होगी, फाइनल लैवल दे लास्ट वाले लैवल ते किन्नी एनर्जी होगी। मान लो इत्थे इनफाइनाइट नंबर ऑफ लैवल्स आ, साडी इमेजिनेशन तो बाहर आ, मान लो इनफाइनाइट नंबर ऑफ लैवल्स आ ते ओह लास्ट वाले लैवल ते किन्नी एनर्जी होगी, पहले वाले एनर्जी लैवल ते एनर्जी किन्नी होगी, इहदे बारे असीं नैक्सट वीडियो दे विच डिस्कस करांगे। टिल देन स्टे एट होम, स्टे सेफ, थैंक यू सो मच।